बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, इस पर मैं खड़ा हूँ कामरान संबंध गोट फार्म में। हम देखेंगे यहाँ पे 65,000 रुपये से लेकर 1.5 लाख तक के खूबसूरत बकरे। जैसे कि आप मेरे इस साथ खड़ा हुआ एक बकरा, ये भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही देखें बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो शुरू करते हैं। आइए। अस्सलाम वालेकुम। ये भाई कामरान संबंध केटल फार्म के बकरे हैं। ये टेडी नस्ल है, इसका रेट है 70,000 रुपये। क्या है क्या? ये नायाब नस्ल है, टेडी नस्ल होती है ये। हाँ, इसके अलावा ये बिसर कोडू है ये। इसके 130,130 1,30,000। ये काला ब्लैक कोडू है ये बहुत कम होते हैं इसे। इसके 1.5 लाख रुपए। इधर आयो, काला ब्लैक है, इसके मत्थे में भी रांझ है। इसके भी 1.5 लाख रुपए। भाई कुर्बानी वाले सभी। टांग में बैठा हुआ था ना, दर्द है इसके, लगी भी नहीं है। ये बिराउन आला है भाईजान, 70,000 रुपये का। ये कौन सी नस्ल है? टापरी नस्ल है भाईजान ये। टाक और ये सफ़ेद वाला कौन सा सफ़ेद? वाला ये बिसर है, ये बिसर नस्ल है ये। क्या पैसे? इसके 80,000 रुपये। छोटा वाइट वाला कोडू नस्ल है, क्या पैसे? इसके 70,000 रुपये। ये इसके भी 70,000 रुपये सर। गोश्त कितना होगा सर? इसके अंदर होगा गोश्त कम से कम 1 मन होगा सर। छोटा वाइट वाला इसके भी 70,000 रुपये सर। इसके अंदर भी 30-35 किलो गोश्त होगा। माशाल्लाह सारा माल कुर्बानी का है। ये काला वाला जो बैठा हुआ है, ये काला वाला भी 70,000 रुपये का सर। मुंह देखो माशाल्लाह इसका। आगे आ जाते हैं, आगे बकरे बनने में होती है। अंदर की तरफ वो बताओ। ब्राउन और वाइट तो जो वो बिरान और वाइट वो है 70,000 रुपये का सर। ऐसे नहीं हाथ लगा के। ये बताओ जैसे ये वाला ना, इसके 70,000 रुपये। जोड़ी है 1,40,000 की। एक ही है, एक वो आ गया चला गया गेट के। जोड़ी 1,40,000। जी जी। ये बिना सींगों वाला, ये बिना सींग वाला है, 80,000 रुपये का सर ही है। ये जो आया अभी 80,000 रुपये का सर ये भी। मुँह देखो माशाल्लाह इसका, जामुनी कलर है। मतलब सब 70 से 80,000 रुपये तक। हाँ, 70 से 80, 65,000 इतने तक की रेंज है सर। और जो बाहर जो बने हैं एक एरा मोटा बकरा, ठीक है। 80,000 रुपये इसके भी सर। इसकी बना लो माकड़ी की। ये माकड़ी नस्ल है सर ये। 65,000 रुपये इसके सेल के। माकड़ी नस्ल? जी जी, ये माकड़ी नस्ल। ये माकड़ी नस्ल ये बहुत कम होती है सर। ये अबलक के अंदर है, वैसे ब्लैक के अंदर भी होते हैं इसके अंदर, वो भी अंदर आपको दिखाएंगे। आपको कामोरी नस्ल है सर ये।
कितना 130? जी जी जी। 130, 1,30,000। ये ब्लैक वाला खड़ा हुआ है इसके 1,00,000 रुपए। 1 लाख में। जी। वाला बड़ा इसके सर, ये भागा है इसके 1,50,000 रुपए। इसके बराबर वाला इसके भी इतने ही है, 1,50,000। इसके 1,00,000 रुपए सर, लालप लगे। ये वाइट वाला इसके भी 1,00,000 रुपए सर। ये सारे 1,00,000 रुपए वाली रेंज के बने हुए हैं सारे। सब 1 लाख वाले। जी जी। तो ये बैठा हुआ है बड़ा बड़े की भी इतने ही मांग रहे सर, ये एक ही रेंज के सारे। ये भी लाल अब लगे, काम हो रही है सर। तो अच्छा लग रहा है बिल्कुल वाइट। वाइट बिल्कुल, उठाओ इसको सर। ये भी 1 लाख। जी इसके भी 1,00,000। ले रहा हूँ ना, ये हमारे साजिद भाई हैं जो यहाँ के कामरान समन के बकरे संभाल रहे हैं। माशाल्लाह इनसे हम पूछते हैं कि किस तरीके से बकरे संभालते हैं और किस तरीके से जो ये मेहनत में लगे पड़े हैं बेचारे। किस तरीके से आप बकरों पे मेहनत करते हो, कब पालते हो? भाईजान मेहनत में तो इनमें कोई कमी नहीं है। रात दिन हम लगे रहते हैं इनके अंदर। उनको दूध, मक्खन और वो जो है ना गंदम की इनकी चराई होती है, लोसन घास, जंतर घास देते हैं इनको। बड़ी मेहनत है इनमें भी। हमने पहला बकरा बेचा हमने 7,30,000 रुपये का। 9 बकरे हमने बेचे 36 लाख रुपए के। पूरे एशिया नंबर 1 में हमारे नंबर 1 बकरे आए हमारे। और ये बेल भी हमारे पास बहुत खूबसूरत, बहुत हैवी रेट के हैं, आप देख सकते हो भले। उम्मीद है गाइस आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। हमने माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बकरे देखे, कामरान समन कैटल फार्म। इनका मुकम्मल एड्रेस ये है कि मैं वीडियो में मेंशन कर दूंगा, भाग गए। मैं इनका मुकम्मल एड्रेस तो वीडियो में मेंशन कर दूंगा। वैसे जमील कॉलोनी है, बहरिया टाउन से थोड़ा सा पहले ये सारे कैटल फार्म बने हुए हैं। आफरीदी कैटल है, फैसल कुरैशी कैटल फार्म है, बहुत सारे मुख्तलिफ कैटल फार्म है। मुकम्मल एड्रेस में वीडियो में मेंशन कर दूंगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही जगह बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।